नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समक्ष निर्भय होकर चिल्लाई, सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवती हो गई है अनब्याही नारी। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। काव्य रंग से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन दबाकर आनंद लीजिए भारतीय काव्य की महान कृतियों का। धन्यवाद। कविवर दिनकर की कलम से निकली रश्मि रथी किसी पहचान की मोहताज नहीं। इस कालजयी रचना का काव्य पाठ करना और इसका श्रवण करना अपने आप में एक अद्भुत आनंद है। नमस्कार, मैं मनीष भावसार स्वागत करता हूं आपका काव्य रंग पर। रश्मि रथी श्रृंखला रूप में हम आपके साथ शेयर करते हैं हर मंगलवार, और पंचम सर्ग में चल रहा है कुंती और कर्ण का संवाद। इस संवाद को आगे बढ़ाते हैं और आइए सुनते हैं रश्मि रथी के पंचम सर्ग का तीसरा भाग। अर्जुन की जननी मुझे न कोई दुख है, ज्यों तो मैंने भी ढूंढ लिया निज सुख है। जब भी पीछे की ओर दृष्टि जाती है, चिंतन में भी यह बात नहीं आती है, आचरण तुम्हारा उचित या कि अनुचित था, या असमय मेरा जन्म न शील विहित था। पर एक बात है जिसे सोचकर मन में मैं जलता ही आया समग्र जीवन में। अज्ञातशील कुलता का विघ्न न माना, भुजबल को मैंने सदा भाग्य कर जाना। बाधाओं के ऊपर चढ़ धूम मचाकर, पाया सब कुछ मैंने पौरुष को पाकर। जन्मा लेकर अभिशाप हुआ वरदानी, आया बनकर कंगाल कहाया दानी। दे दिए मोल जो भी जीवन ने मांगे, सिर नहीं झुकाया कभी किसी के आगे। पर हाय हुआ ऐसा क्यों वाम विधाता, मुझ वीर पुत्र को मिली भीरू क्यों माता। जो जमकर पत्थर हुई जाति के भय से, संबंध तोड़ भगी दुध मुँह तनय से। मर गई नहीं वह स्वयं मार सुत को ही, जीना चाहा बन कठिन क्रूर निर्मोही। क्या कहूँ देवी मैं तो ठहरा अनचाहा, पर तुमने माँ का खूब चरित्र निभाहा। था कौन लोभ थे अरमान हृदय में, देखा तुमने जिनका अवरोध तनय में। शायद यह छोटी बात राज सुख पाओ, वर किसी भूप को तुम रानी कहलाओ। सम्मान मिले यश बड़े वधुमंडल में, कहलाओ साध्वी सती वाम भूतल में। पाओ सुख भी बलवान पवित्र प्रतापी, मुझसा अगजन्मा नहीं मलिन परितापी। सो धन्य हुई तुम देवी सब कुछ पाकर, कुछ भी न गवाया तुमने मुझे गवाकर। पर अंबर पर जिनका प्रदीप जलता है, जिनके अधीन संसार निखिर जलता है, उनकी पोथी में भी कुछ लेखा होगा, कुछ कृत्य उन्होंने भी तो देखा होगा। धारा पर सघा जात पुत्र का बहना, माँ का हो वज्र कठोर दृश्य वह सहना। फिर उसका होना मग्न अनेक सुखों में, जातक असंग का जलना अमित दुखों में। हम दोनों जब मरकर वापस जाएंगे, ये सभी दृश्य फिर से सम्मुख आएंगे। जग की आंखों से अपना भेद छुपाकर, नर वृथा तृप्त होता मन को समझाकर। अब रहा न कोई विवर शेष जीवन में, हम भली भांति रक्षित है पटावरण में। और हंसते कहीं अदृश्य जगत के स्वामी, देखते सभी कुछ तब भी अंतर्यामी। सबको सहज कर नियति कहीं धरती है, सब कुछ अदृश्य पट पर अंकित करती है। यदि इस पट पर का चित्र नहीं उज्जवल हो, कालीमा लगी हो, उसमें कोई मल हो, तो रह जाता क्या मूल्य हमारी जय का। जगत में संचित कलुषित समृद्धि समुदय का। पर हाय न तुम में भाव धर्म के जागे, तुम देख नहीं पाई जीवन के आगे। देखा ना दीन कातर बेटे के मुख को, देखा केवल अपने क्षण भंगुर सुख को। विधि का पहला वरदान मिला जब तुमको, गोदी में नन्हा दान मिला जब तुमको। क्यों नहीं वीर माता बन आगे आई, सबके समक्ष निर्भय होकर चिल्लाई, सुन लो समाज के प्रमुख धर्म ध्वजधारी, सुतवती हो गई है अनब्याही नारी। अब चाहो तो रहने दो मुझे भवन में, या जाति चित्त कर मुझे भेज दो वन में। पर मैं न प्राण की इस मणि को छोड़ूंगी, मात्र तो धर्म से मुख न कभी मोड़ूंगी। यह बड़े दिव्य उन्मुक्त प्रेम का फल है, जैसा भी हो बेटा माँ का संबल है। सोचो जग होकर कुपित दंड क्या देता, उत्साह कलंक के सिवा और क्या लेता। उड़ जाती रजसी ग्लानि
वायु में खुलकर, तुम हो जाती परिपुत अनल में धुलकर। शायद समाज टूटता वज्र बन तुम पर, शायद गिरते दुख के कराल घर तुम पर। शायद विक्त होना पड़ता परिजन से, शायद चल देना पड़ता तुम्हें भवन से। पर स्व विपत्ति की मार अड़ी रहती तुम, जग के समक्ष निर्भीक खड़ी रहती तुम। पी सुधा जहर को देख नहीं घबराती, था किया प्रेम तो बढ़कर मोल चुकाती। भोगती राज सुख रहकर नहीं महल में, पालती खड़ी हो मुझे कहीं तरुतल में। लुटती जगत में देवी कीर्ति तुम भारी, सत्य ही कहाती सती सुचरिता नारी। मैं बड़े गर्व से चलता शीश उठाए, मन को समेट कर मन में नहीं चुराए। पाता न वस्तु क्या कर्ण पुरुष अवतारी, यदि उसे मिली होती शुचि गोद तुम्हारी। पर अब सब कुछ हो चुका व्यर्थ रोना है, गत पर विलाप करना जीवन खोना है। जो छूट चुका कैसे उसको पाऊंगा, लौटूंगा कितनी दूर कहां जाऊंगा। रश्मि रथी श्रृंखला के पंचम सर्ग का तीसरा भाग इसी के साथ समाप्त होता है। और आगे आने वाले सभी सर्गों एवं भागों के लिए अभी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बने रहिए काव्य रंग के साथ। धन्यवाद।